किसान भाइयों, जरा समझिए, मैं सिर्फ अपने लिए नहीं बोल रहा, मैं हम सब भारतीय किसानों के हक की बात कर रहा हूं। अगर हमारी आवाज हम ही नहीं उठाएंगे तो कौन उठाएगा? आप आगे आइए, किसानों की आवाज बनिए, हमारी ताकत बनिए। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, किसानों का सपोर्ट करें। आपका एक छोटा सा क्लिक हम सब के लिए बहुत बड़ा सहारा है। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान, जय किसान।